बाद चक्रवाती तूफान गुलाब की गुलाब तूफान की वजह से आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भारी बारिश हुई है। आज भी तेलंगाना के 14 जिलों में अलर्ट है, जबकि दक्षिण बंगाल के कई जिलों में भारी से बहुत भारी बारिश का अलर्ट है। चक्रवाती तूफान गुलाब तो उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के तटों से टकराने के बाद कमजोर पड़ चुका है, लेकिन अपने पीछे छोड़ गया है तबाही के निशान। ये विशाखापट्टनम में एयरपोर्ट के पास की सड़क का हाल है। समंदर जैसा मंजर है, सड़कें पानी से लबालब भरी हैं। जैसा हाल एयरपोर्ट के बाहर था, वैसा ही मंजर एयरपोर्ट में भी नजर आया। जिस जगह पर तमाम एयरलाइंस के काउंटर बने हैं, वहां का पूरा फर्श पानी में डूबा नजर आ रहा है। देखिए किस तरह पानी के बीच मुसाफिरों को गुजरना पड़ रहा है। शुक्र है तूफान का असर उड़ानों में उतना नजर नहीं आया। विशाखापट्टनम में कल शाम तक की रिपोर्ट के मुताबिक 24 घंटे में 33.3 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जो 30 साल का रिकॉर्ड है। तूफान की वजह से यहां एक महिला की मौत हो गई। इससे पहले एक मछुआरे की भी मौत हुई थी। ये आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले का कोडुरु गांव है। देखिए किस तरह गांव दरिया में तब्दील हो चुका है। गली में पानी, सड़क पर पानी। यहां तक कि घरों के भीतर भी पानी। चारपाई पर बैठे लोग बेबसी में पानी के निकलने का इंतजार कर रहे हैं। आंध्र प्रदेश के श्रीकाकुलम जिले में गुलाब तूफान से मची तबाही का मंजर भी देख लीजिए। बड़े बड़े पेड़ गिर गए, बिजली के खंभे गिर गए। कई गांव में बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए। श्रीकाकुलम जिले के गिद्दा कंचरम गांव में गुलाब तूफान की वजह से हाई स्कूल कैंपस की दीवार गिर गई। शुक्र है कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हैदराबाद में भी गुलाब की वजह से मूसलाधार बारिश हुई। मौसम विभाग ने तेलंगाना के 14 जिलों में रेड अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक निजामाबाद, निर्मल, खम्मम और वारंगल समेत 14 जिलों में भारी से बहुत भारी बारिश हो सकती है। इस बीच पश्चिम बंगाल में तूफान को लेकर काफी सतर्कता बरती जा रही है। अगले कुछ घंटों में तूफान पश्चिम बंगाल तट के करीब होगा। इसकी वजह से आज और कल दक्षिण बंगाल के जिलों में भारी बारिश हो सकती है। पूर्वी मिदनापुर की यह तस्वीर देखिए। समुद्री किनारे को सील किया जा रहा है। मछुआरों को समंदर में न जाने की सलाह दी जा रही है। कोशिश यही है कि तूफान से किसी को कोई नुकसान न हो। आज तक ब्यूरो।